गुड मॉर्निंग भाइयों। आज कुछ बात कर लेते हैं कुछ कुछ चीज़ों के बारे में गाड़ी में। जैसे मैंने पीपीएफ करवाई है गाड़ी के माइलेज के बारे में। तो ऐसे ही रैंडम टॉपिक्स पे आज हम बात करेंगे। मेरे को गाड़ी चलाते हुए 1 साल से ऊपर हो गया है, तो उन्हीं चीज़ों के बारे में आज बात करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मैंने इसमें पीपीएफ लगवाई थी उसके बारे में बात करते हैं। उसका कैसा परफॉर्मेंस है, क्या रहा। मेरे को 1 साल होने को आया है पीपीएफ लगाए हुए। और कल रात को ना यहाँ बहुत बारिश हुई है, तो बहुत जगह जगह पानी भरा हुआ है। देखना पड़ेगा कहाँ से निकलना है। तो देखो, पीपीएफ जो मैंने लगवाई थी ना, उसका लगाने के बाद अब मैं इसको रोज ऑफिस आने जाने के लिए यूज़ करता हूँ। तो सिटी ट्रैफिक में बहुत जगह से माइनर स्क्रैचेस लगते रहते हैं। कभी कोई बाइक वाला मार देता है, ओ तेरी कट्टा। बरसात में ना यही दिक्कत होती है, जगह जगह पानी भर जाता है। और पानी जहाँ भरा हुआ है ना, वहाँ पे गड्ढे दिखते नहीं है। गड्ढे दिखते नहीं है तो वो बड़ा ही रिस्की हो जाता है। तो मैं भी आप लोगों से कहूँगा कि जब भी पानी में गाड़ी पहले तो ले जाओ मत, ले जानी ही पड़े तो बहुत स्पीड उसकी कम रखो। जैसी मेरी है अभी 11-12 की स्पीड। तो मैं क्या बता रहा था, हाँ, तो पीपीएफ लगने के बाद ना इसमें आगे पीछे बम्पर पे इन जगहों पे माइनर माइनर स्क्रैचेस लग जाते हैं। कोई ना कोई मार के चले ही जाता है। तो देखो, उससे तो पीपीएफ बचाता है। हाँ, कोई बड़ा डेंट वेंट पड़ जाए, कोई ठोक ही दे एकदम से गाड़ी को, तो उस केस में पीपीएफ को इतना कामयाब नहीं है। तो अगर कोई लगवाना चाहता है पीपीएफ, तो लगवाए कि नहीं लगवाए, मेरे हिसाब से मैं क्या सजेस्ट करूँगा मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो, मेरे हिसाब से ना आप पीपीएफ लगवाओ, लेकिन आपको पीपीएफ पूरी गाड़ी पे लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो गाड़ी के ज़्यादा प्रोन टू डैमेज वाले एरियाज हैं, जैसे आपके बम्पर हो गए, ये मिरर्स हो गए, रियर व्यू, इन पे लगवा सकते हो। आगे पीछे बम्पर पे लगवा सकते हो, हुड पे भी लगवा सकते हो। हुड पे वैसे स्क्रैचेस लगने के इतने चांसेस नहीं होते हैं, बट लगवा सकते हो। और पूरी गाड़ी पे लगवाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने भी पूरी गाड़ी पे नहीं लगवाया था, हालांकि मैंने 70-80% एरिया तो कवर कर दिया था, बट आप 50% भी एरियाज पे लगाओगे तो काफ़ी है। और ऐसे कोई ब्रांड पे आप जाते हो तो ठीक है, लेकिन आप देखो, ये बनते सब एक ही फैक्ट्रीज में है, चाइना से इम्पोर्ट होके आते हैं। तो मोर और लेस सब एक जैसे ही हैं। कोई भी आप लगवा सकते हो, और अपने जो लोकल वेंडर है आपका उससे लगवाओ, जो आपको पता हो कि जिसको भाई 8 से 10 साल से वहीं पे टिका हुआ है। ऐसा नहीं कुछ नया कोई डिटेलर आया, आपने उसका लगवा लिया, फिर वो 5 साल की वारंटी दे रहा है, लेकिन उसकी कोई वारंटी नहीं है कि वो 5 साल टिकेगा कि नहीं टिकेगा, उसकी कोई गारंटी नहीं। तो आप ऐसे किसी डिटेलर से लगाओ जिसको आप देख रहे हो काफ़ी टाइम से। और पूरी गाड़ी पे मत लगाओ, टच पॉइंट्स पे लगाओ, तो ये चीज़ कामयाब है और काम करती भी है। तो ये है, काफ़ी सारी वीडियोस हैं कि आप पीपीएफ लगवानी चाहिए कि नहीं लगवानी चाहिए। देखो, शुरू में जब हम गाड़ी खरीदते हैं तो बहुत ज़्यादा हम लोग उसको उसके लिए वो रहते हैं कि नहीं लगवाना है, और गाड़ी हम चाहते हैं कि एकदम नई जैसी रहे हमेशा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो थोड़ा प्रैक्टिकली होके सोचो कि पूरी गाड़ी में लगवाने का कोई मतलब नहीं है। आप टच पॉइंट्स पे लगवा सकते हो। लोग तो ऐसा भी करते हैं कि एक बहुत बढ़िया चैनल है ब्रोटोमोटिव डिटेलिंग का, और वो लोग ना बड़े परफेक्शनिस्ट से काम करते हैं, जो कि अच्छी बात भी है। तो कई लोग ना दूर दूर से उनके वहाँ, मैंने देखा है उनकी वीडियोस में, गाड़ियाँ भिजवाते हैं। देखो, उसका कोई मतलब नहीं है। आप इतना महंगा पीपीएफ भी लगा रहे हो, फिर इतनी दूर जा रहे हो, इतना कष्ट झेल रहे हो, इतनी परेशानी झेल रहे हो, इतना अपने लोकल वेंडर से भी लगवा सकते हो। थोड़ा सा आपको देख लेना है उनका काम कैसा है।
जो कि आपको ही रिसर्च करनी पड़ेगी। तो ये था मेरा पीपीएफ पे व्यू। मेरा तो एकदम बढ़िया काम कर रहा है और कई कई जगह पे गाड़ी लगी है, और अगर मैं पीपीएफ हटाऊंगा तो गाड़ी बच भी गई है, मैं दिखाऊंगा आप लोगों को। दूसरा है इस गाड़ी के माइलेज के बारे में। बहुत लोग बातें करते हैं, बहुत लोग जानना चाहते हैं कुशाक के माइलेज के बारे में। तो देखो, अभी मैंने 1 किलोमीटर के आसपास चलाया है और 8 का माइलेज मेरे को मिल रहा है। तो भाई इस गाड़ी में ना, सिटी में तो ये बहुत अच्छा माइलेज नहीं देती है, सिंगल डिजिट में देती है, बट मैं फिर भी निकाल लेता हूँ इससे 11-12 का। तो मेरा मोस्टली सिटी में ही चलाना रहता है, तो मैं रोज़ ऑफिस जाता हूँ तो मैं 11-12 निकाल लेता हूँ। स्टार्टिंग के इनिशियल 2-3 किलोमीटर जब ये चलती है तो सिंगल डिजिट में ही देती है। हाईवे पे भी जो 1.5 है मेरा, बाय द वे 1.0 TSI है, 1.5 बहुत अच्छा देता है, मैंने लोगों से सुना है। इसमें सिलेंडर डीएक्टिवेशन टेक्नोलॉजी है, जो कि हायर स्पीड्स पे 2 सिलेंडर्स के काम करना बंद कर देते हैं, तो गाड़ी 2 सिलेंडर्स पे रहती है, तो अच्छा परफॉर्म करती है। बट इसमें 1.0 में ऐसा कुछ है नहीं, तो हाईवेज पे मैक्स टू मैक्स 15-16 देती है। मेरे को तो 15-16 ही मिला है, उससे ज़्यादा की मेरी इससे कोई एक्सपेक्टेशन भी नहीं है। तो हाईवेज पे मेरे को इतना मिल रहा है, और सिटी में मैंने आपको जैसा कि बताया 12, 12.5, 13 मैक्स टू मैक्स मिल जाता है, और अगर विदेशी मिल जाता है इतना, तो वो है। और मैं इस पे ऑयल XP95 ही डलवाता हूँ। शुरू में मैं डलवा रहा था नॉर्मल वाला, 4-5 महीने मैंने नॉर्मल ऑयल ही डलवाया है इस गाड़ी में। अब देखो, कोई बोलता है कि आप नॉर्मल डलवाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कोई बोलता है कि आपको XP95 डलवाना चाहिए, इंजन के लिए भी अच्छा है, गाड़ी की एफिशिएंसी भी उससे अच्छी रहती है। तो ये आपके ऊपर है। मैंने सर्विस सेंटर वालों से भी पूछा था, वो तो बोलते हैं कि कुछ भी डलवा लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। यहाँ थोड़ा पानी ज़्यादा है, इस साइड से वापस भी आना है अभी हमको, तो काम करते हैं गाड़ी को। ये देखो, पूरा पानी ही पानी भरा हुआ है। क्या है यार ये, मतलब एक रात में पूरा हर जगह पानी पानी भर जाता है। गाड़ी को लेना पड़ेगा पीछे। तो आप नॉर्मल भी डलवा सकते हो। अब मैं तो XP95 इसलिए डलवा रहा हूँ क्योंकि मेरे को थोड़ा परफॉर्मेंस चाहिए, परफॉर्मेंस पे असर पड़ता है बोलते हैं। सिटी में ना इसको कभी कभी एकदम से पुल करने में मज़ा आता है, तो इस वजह से मैं डलवा लेता हूँ। जहाँ नहीं मिलता है तो नॉर्मल भी डलवाता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। XP95 हर जगह मिलता नहीं है, तो मैं नॉर्मल भी डलवाता हूँ, बट मोस्ट ऑफ द टाइम मैं XP95 भी डलवाता हूँ। उसका कोई इशू नहीं है, आप कोई भी ऑयल डलवा सकते हो मेरे ख्याल से। सर्विस सेंटर में मैंने पूछा था, उन्होंने भी यही जवाब दिया था। बस ये है कि थोड़ी कुछ चीज़ें हैं जो मैं ख्याल रखता हूँ गाड़ी की, कि गाड़ी को सुबह सुबह जब पहली बार स्टार्ट करता हूँ तो एकदम से गाड़ी भगाने नहीं लगता हूँ। गाड़ी को मैं आराम से 30 सेकंड 1 मिनट तक वेट करके ही, जब भी मैं इसको, मतलब शाम को जब मैं ऑफिस से निकलता हूँ तब भी यही करता हूँ, ये मेरी हैबिट हो गई है। तो इंजन के लिए अच्छा रहता है, थोड़ा बहुत गाड़ी का ख्याल आपको रखना चाहिए। तो ये है माइलेज का सीन इसका। अभी देखो 8.3 दिखा रहा है, तो ये धीरे धीरे ठीक होता है, मतलब 12-13 मिल जाता है मेरे को सिटी में। कहानी का सार है ये। तो ये थी बात। फिर बात कर लेते हैं इस गाड़ी को 1 साल 2 महीना, 12-13 महीना, 13-14 महीना हो गया, तो 13 महीना हो गया। तो अब इस गाड़ी को रख के, मतलब चलाने में मज़ा जो है ना, उसके बारे में बात करते हैं। भाई देखो, गाड़ी ना ये मस्त है, आप बोर नहीं होगे इससे। इसके साथ फन करने में ना मज़ा आता है। मतलब आप जब इसको धीरे भी चला रहे होगे तो हैवीनेस है ना जो फील होती है, तो पानी पानी भरा हुआ है, हैवीनेस जो फील होती है ना इस गाड़ी को चलाने में, वो अनमैचेबल है। जब आप इसको
पुल कर रहे हो, अभी जगह जगह पानी भरा है, नहीं तो मैं किसी खाली जगह खाली रोड को ढूंढ के ना उस पर पुल करके दिखाता आप लोगों को। इंजन की जो करंट आती है, मज़ा आ जाता है। तो आप इसको पुल करते हो तब भी मज़ा ही आ जाता है। मतलब मैं क्या बताऊँ आप लोगों को, जो सेटिस्फेक्शन मिलती है, जो खुशी मिलती है ना, ये गाड़ी चूज़ करने की अलग लेवल की है। आप लोग जाओ यार, टेस्ट ड्राइव लो इसकी, इसको चलाओ, आपको समझ में आएगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ इसी की टेस्ट ड्राइव लो, इसके कॉम्पिटिटर्स की भी लो, जो आपके दिमाग में गाड़ी है, चाहे क्रेटा हो, सेल्टोस हो, हाई राइडर हो, हाई क्रॉस हो, कोई भी हो, उसको चला के देखो और देन इसको चला के देखो। आप ऑब्जर्व करना कि जो पुल इस गाड़ी में मिल रहा है, जो डायनेमिक्स मिल रहे हैं, इसकी हैंडलिंग मिल रही है ना, ये जो इसका स्टीयरिंग व्हील है, पहले तो ये दिखता बड़ा प्रीमियम है। फिर जो इसका फीडबैक है ना, भाई क्या ही फीडबैक है यार, मतलब मजा आ जाएगा आप लोगों को। ये लिटरली आपसे बात करता है, मतलब आप इसको जितना बोलोगे जहां जाने के लिए, उतना ही ये जाएगा, उससे कम ज्यादा बिल्कुल नहीं जाएगा। तो ये है बात। तो आप लोग बिल्कुल चला के देखो इस गाड़ी को। और क्या था, और हाँ, जो इसकी रेटलिंग नॉइज है, इसके बारे में जरा बात कर लेते हैं। तो देखो, रेटलिंग नॉइज ना इस गाड़ी में, अभी आप लोगों को सुनाई दे रही है कोई रेटलिंग नॉइज? मैंने माइक लगाया हुआ है, शायद नहीं सुनाई देगी नॉइज कैंसिलेशन की वजह से। रेटलिंग नॉइज ऐसा कुछ है नहीं गाड़ी में। हाँ, आप उसमें थोड़ा बहुत सामान रखोगे, वो सब चीज़ें रखोगे, तो वो तो बजेंगी। अभी इसमें बॉटल कुछ नहीं है, बट इसमें ना डिक्की में सामान पड़ा हुआ है, और पीछे भी ये अम्ब्रेला, और मेरे जो डॉटर है छोटी, इसका कुछ कुछ सामान पड़ा हुआ है। ये देखिए, ये सब पड़ा हुआ है, पीछे भी पड़ा हुआ है, जैसे चाबी पड़ी हुई है ना। यहाँ पे भी देखिए पेन वगैरह पड़ा हुआ है। तो जो ये एयरपोर्ट पड़े हुए हैं मेरे, तो एयरपोर्ट्स की भी आवाज़ आएगी, वो भी हिलेंगे। और आपका ग्लव बॉक्स में भी अगर कुछ पड़ा हुआ है, तो जैसे ये पड़ा हुआ है ना, यहाँ पे तो कुछ नहीं है, तो इन सब की ही आवाज़ आती है, ऐसे अलग से कोई आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। तो अगर आपको रेटलिंग नॉइज़ वगैरह नहीं चाहिए, तो फिर गाड़ी में ना वो सामान वामान रखना आप बंद कर दो। आलतू फालतू का जो हिलता डुलता रहता है, तो रेटलिंग नॉइज़ आनी बंद हो जाएगी। ऐसा सच कोई रेटलिंग नॉइज़ है नहीं इसमें, ठीक है। अभी मैं आपको पुल करके भी दिखाऊंगा गाड़ी को, जब यहाँ से मैं घुमा लूँगा इसको। तो रेटलिंग नॉइज़ ऐसा सच कुछ है नहीं, वही रेटलिंग नॉइज़ है जो सामान रखने से आती है। और सामान वामान ना यार, ये छोटा मोटा, मैं आप लोगों को सही बताऊं तो स्पेशली हाईवे पे जब आप गाड़ी चला रहे हो ना, तो ये सब बाहर नहीं रखने का। क्योंकि आप देखो ना, एक एक्सीडेंट जब भी होता है गाड़ी का, तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये हवा में उड़ के आपके चेहरे पे, आपकी बॉडी में कहीं पे भी लग सकती हैं। तो सेफ्टी सिर्फ एक्टिव नहीं होनी चाहिए, पैसिव भी होनी चाहिए। इसलिए सेफ्टी में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, सीट बेल्ट पहनना, गाड़ी सेफ है वो ठीक है आपको भी, लेकिन आपकी भी कुछ ड्यूटीज़ बनती है ना गाड़ी की को, मतलब आपको गाड़ी की सेफ्टी को यूज़ करना है, तो आपकी भी कुछ ड्यूटी बनती है ना। कंपनी बिल्कुल रिकमेंड नहीं करती कि गाड़ी में चीज़ें ऐसे कुछ पड़ी रहें इधर उधर। मैं ये हाईवे की बात कर रहा हूँ, अभी तो सिटी में चल रहा हूँ तो कोई दिक्कत नहीं। अब ये चाबी है, जैसे मान लो ये यहाँ पे पड़ी हुई है, ऐसे करके मैंने रखी हुई, ठीक है। हाईवे पे चल रही है 120 पे, तो कोई इम्पैक्ट होता है तो ये सब चीज़ें हवा में तो उड़ती है ना, तो आपको लगने का डर है। हालांकि आइडल भी भगवान जी के हम लोग रखते हैं, वो भी आप अच्छे से चिपका के रखो उनको, तो वो ठीक रहता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। मैं पुल करके दिखाता हूँ आपको गाड़ी का। अरे यार, ये ऑटो वाला सा उल्टा आ रहा है। इसको निकल जाने दो, देन हम थोड़ा गाड़ी को पुल करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सर्विसिंग, हाँ सर्विसिंग के बारे में भी बात कर लेते हैं। देखो, सर्विसिंग भी मेरे को बड़ा प्रॉम्प्ट लगा इनका।
आप चलो पुल करें जरा। पुल करने में जो एकदम से पुश मिलता है ना आपको, सीट से चिपक जाते हो आप। मतलब मैं तो ये 1.0 की बात कर रहा हूँ, 1.5 तो अलग ही लेवल पे भागता होगा। ये देखो। तो हाँ हम, और ये इसकी ब्रेकिंग, एकदम गाड़ी रुक जाती है। तो इसकी सर्विसिंग का पार्ट बोले तो सर्विसिंग बढ़िया है यार, बहुत प्रॉम्प्टली काम करते हैं, बहुत अच्छे से बिहेव करते हैं। आपको बिल्कुल भी ऐसा लगेगा नहीं कि आपके काम को टाला जा रहा है। एक दो जगह पे देखो कुछ चीज़ें हुई हैं इन लोगों से, सर्विस वालों से गलतियां, बट ठीक है, वो ह्यूमन एरर है तो होता है वो। बट वैसे ओवरऑल बहुत बढ़िया सर्विस है, बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं रहती है, आपकी सही से चीज़ें हो जाती है। मेरा तो ये ऑटोमेटिक गियर बॉक्स भी वारंटी के अंदर उन्होंने खुद ही कवर कर दिया था, ये तो पूरा गियर बॉक्स मेरा चेंज हुआ था ये बात। तो ये कुछ चीज़ें थी जो लोग अक्सर कमेंट्स में पूछा करते हैं, तो मेरे को लगा कि एक वीडियो बना दूँ इसके बारे में। जो लोग मेरे से शुरू से जुड़े हैं उन लोगों को पता होगा, मैंने इन छोटे छोटे टॉपिक्स के बारे में अलग से वीडियो बनाई है। देखो 17,160 108 चला दी, तो इनके बारे में मुझे बात करनी थी। और एक मेरे को इसका ओवरव्यू टाइप बताना था, जो चीज़ें मैंने गाड़ी में करवा रखी हैं। इसका रिवर्स कैमरा चेक करो, एकदम घटिया है, ये देखो। बट ठीक है, काम करता है, ऐसा कोई ये मेरे लिए कोई बहुत मेजर वो नेगेटिव नहीं है कि रिवर्स कैमरा एकदम एचडी ही होना चाहिए। बेसिक काम कर देता है, दिख जाता है पीछे, इसका इससे ज़्यादा काम है भी क्या है यार, पीछे तो देखना है। पहले रिवर्स कैमरा नहीं होते थे तब भी देखते थे ना हम लोग, बट ठीक है, वो अभी तो खैर नीड बन गया है, ये नेसेसिटी बन गया है, क्योंकि सब इनकी ऐसी आदत पड़ गई है। दूसरा यार, मैं ना इसके एसेसरीज में वो आ गया है, आगे के जो फ्रंट पार्किंग सेंसर हैं 8,000 के आसपास के हैं कुछ, तो मैं लगवाने की सोच रहा हूँ। आप लोग बताओ जिनके पास गाड़ियाँ हैं, आप लोग क्या सोचते हो, लगवाने चाहिए कि नहीं, बिल्कुल बताना। और भी कोई क्वेश्चंस हो तो वीडियो में कमेंट करो यार नीचे, मैं उनका जवाब दूंगा आप लोगों को और बात करूंगा उस पर। चलो इसके ना थोड़ा पीपीएफ का हिसाब दिखाता हूँ। अभी मेरी गाड़ी बहुत गंदी हो रही है, मैंने बहुत टाइम से धोई नहीं है, तो मैं धुलवाता नहीं हूँ गाड़ी को ज़्यादा, ऐसी ही रहती है मोस्ट ऑफ द टाइम। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसी ही रहती है, पीपीएफ चढ़ी हुई है, और ऐसे भी ज़्यादा धुलवाने का कोई मतलब है नहीं, बरसातों में फिर से गंदी हो जानी गाड़ी। ये देखिए, तो यही था भाइयों आज का वीडियो। जनरल कुछ बातें करनी थी मेरे को आप लोगों से, तो मैंने बोला सुबह सुबह निकल जाते हैं, जरा मैं सीट बेल्ट पहन लूँ। तो चलिए आप लोग बताइएगा। और दूसरा ना, मैंने अभी ये डॉक्टर चारकोल लिया है गाड़ी से, ह्यूमिडिटी और वो जो बरसातों में स्मेल आती है ना, वो हटाने के। अच्छा प्रोडक्ट है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप लोग भी बाय कर सकते हो उसको, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अच्छा है ये, गाड़ी में ना वो जो बारिश की वजह से जो हो जाते हैं वो ये होने नहीं देती, बदबू वगैरह या जो भी मॉइस्चर है ये सोख लेता है। तो चलो, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।